नमस्कार दोस्तों, मैं अनुभव अग्रवाल सुपर ब्रेन टेक्निक के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हमारे यहाँ मिड ब्रेन एक्टिवेशन का कोर्स करवाते हैं, जिससे बच्चों की मेमोरी पावर, कंसंट्रेशन और उनकी ब्रेन पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इससे वो अपनी आँखों पर पट्टी बांध के ऐसे कारनामे करते हैं जो हम लोग सोच भी नहीं सकते। आइए आज ऐसा ही एक कारनामा हम देखते हैं। बेटा, क्या नाम है आपका? अविमा। तो अविमा, आज आप क्या करेंगी? आज मैं आंखों पे पट्टी बांध के रूबिक सॉल्व करूँगी। आंखों में पट्टी बांध के? हाँ। आर यू श्योर? हाँ। चलिए देखते हैं। ये अविमा जी कह रही है कि वो ये रूबिक क्यूब अपनी आंखों में पट्टी बांध के इसे सॉल्व करेंगी। ये देखिए, हमने अविमा की आंखों पे पट्टी बांध दी है। इनकी आंखों में पहले एक ब्लैक कपड़ा रखा, उसके बाद पट्टी बांधी ताकि इन्हें कहीं से भी दिखाई न दे, और इनके हाथ में एक क्यूब है, अनसॉल्व क्यूब। ये उसको सॉल्व करेंगी। वेरी गुड। जैसा कि आपने देखा कि अविमा ने ये क्यूब अपनी आंखों पे पट्टी बांध के सॉल्व कर लिया, जो कि कई बच्चे आंखें खोल कर भी सॉल्व नहीं कर पाते हैं। ये उनका एक हिडन टैलेंट था जो इस कोर्स को करने से सामने आया। ऐसे आपके बच्चों के अंदर भी टैलेंट है जिनसे आप अनभिज्ञ हैं, जिन्हें आप नहीं जानते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि उनकी वो टैलेंट, उनकी प्रतिभाएं सामने आए, तो स्क्रीन पे नीचे दिए गए नंबर्स पे हमें कॉल करें, अपने बच्चों को इस कोर्स में एनरोल करवाएं और उनकी छुपी प्रतिभाओं को उजागर करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके हमें बताएं। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही हमारा कोई नया वीडियो आए आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू।